हेलो एवरीवन। सबसे पहले आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, वीडियो को आगे कंटिन्यू करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें, कमेंट करें और फर्स्ट टाइम जो मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन बटन जो है वो क्लिक कर दें ताकि सबसे पहले जो नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के बारे में कई सारी क्वेरीज रहती हैं, कई सारे प्रश्न रहते हैं, कई सारे डाउट मन में रहते हैं। कितने स्ट्रोक्स चाहिए और कितने मिनट में आपको टाइप करना होता है, कितने वर्ड्स आपको लिखने होते हैं और पेनल्टी क्या लगती है अगर एरर आपके आते हैं। तो वो सारा जो है HPSSC हमीरपुर के द्वारा आज क्लियर कर दिया गया है। आप देख सकते हैं आज की लेटेस्ट अपडेट है ये। तो ये नोटिफिकेशन जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप उस वहाँ से जो है इसकी PDF फॉर्म जो है PDF जो है फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। इंफॉर्मेशन है रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ टाइपिंग शॉर्ट हैंड टेस्ट जो कंडक्ट किया जाता है HP स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा। इसमें जो स्किल टाइपिंग एंड शॉर्ट हैंड का जो टेस्ट है वो कंडक्ट किया जाता है, उसके बारे में जानकारी दी गई है। अब इसमें जो हिंदी के लिए रहता है वो 30 वर्ड्स पर मिनट स्पीड होनी चाहिए और इंग्लिश के लिए रहता है 30 वर्ड्स पर मिनट और हिंदी के लिए रहता है 25 वर्ड्स पर मिनट। और जो शॉर्ट हैंड के लिए स्पीड रहती है वो रहती है इंग्लिश 80 वर्ड्स पर मिनट एंड हिंदी के लिए 70 वर्ड्स पर मिनट। और सैम्पल पेपर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर सैम्पल पेपर दिया गया है। इस प्रकार से आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो आता है। उसमें समय रहता है 10 मिनट्स और 30 वर्ड्स पर मिनट जो है आपकी स्पीड होनी चाहिए। और साथ ही जो पैराग्राफ है हर एक लाइन के एंड में जो है वो स्ट्रोक्स जो है काउंट करके दिए होते हैं ताकि इससे आपको भी आसानी रहे। ये देखिए जो फर्स्ट लाइन में है उसके स्ट्रोक्स जो है दिए गए हैं 97 और सेकंड लाइन में दोनों लाइन को मिला करके 180, तीन लाइन को मिला करके 274। इस तरह की सारी जो है लाइनें जो मिला करके वो 1644 स्ट्रोक्स बनते हैं और ये वर्ड्स बनते हैं टोटल 329। तो फ्रेंड्स, आपको जो है 1500 स्ट्रोक्स जो है कंपलसरी हैं टाइप करने, क्योंकि 1500 स्ट्रोक्स जो है उसको आप 5 से डिवाइड करेंगे तो 300 वर्ड्स जो है पर मिनट आपकी स्पीड बनती है। और इसको आप काउंट करेंगे तो 10 मिनट में जो है ये स्पीड बनती है 10 3 30 यानी 30 वर्ड्स पर मिनट। तो 10 मिनट में आपको ये टाइप करना होता है सारा का सारा पैराग्राफ। अगर आप हिंदी में करना चाहते हो तो हिंदी के लिए भी इस प्रकार से आपको जो पैराग्राफ है वो आएगा और हर एक जो लाइन है उसके एंड में ये स्ट्रोक्स जो है वो काउंट करके दिए होते हैं। तो इसमें भी देख सकते हैं आप टोटल जो स्ट्रोक्स हैं वो है 1725। और इसमें नेक्स्ट आप देख सकते हैं अगला भी सैंपल पेपर यहाँ पर दिया गया है। ये है जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर का। तो स्टेनोग्राफर के लिए आप देख सकते हैं ये टाइम ऑफ डिक्टेशन 5 मिनट्स, टाइम ऑफ रीडिंग 5 मिनट्स और टाइम ऑफ जो ट्रांसक्रिप्शन है वो 40 मिनट्स है। और टाइपिंग स्पीड जो है इसके लिए आपकी चाहिए 80 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में। टोटल वर्ड्स इसमें आप देख सकते हैं 431 हैं। तो ये रहता है किसके लिए, स्टेनोग्राफर के लिए। और नेक्स्ट जो हिंदी में है स्टेनोग्राफर के लिए 5 मिनट्स, टाइम ऑफ डिक्टेशन रीडिंग 5 मिनट्स और ट्रांसक्रिप्शन 35 मिनट्स। और जो टाइपिंग स्पीड है हिंदी के लिए चाहिए 70 वर्ड्स पर मिनट। कुल शब्द 355 आप देख सकते हैं। इस प्रकार से जो है पैराग्राफ आता है। सैंपल यहाँ पर दिए गए हैं दोनों के, क्लरिकल जूनियर ऑफिस असिस्टेंट और शॉर्ट हैंड के लिए अलग अलग हैं ये। और आप जो हिंदी में अगर टाइपिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए जो फ़ॉन्ट रहता है वो रहता है कृतिदेव 10। इस फ़ॉन्ट पर जो है आप हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं। इसके अलावा किसी अन्य फ़ॉन्ट पर जो है वो हिंदी में टाइपिंग वो वहाँ पर वैलिड नहीं है। इसके अलावा आप USB बेस्ड कोई भी कीबोर्ड अपने रिस्क पर जो है वहाँ पर ले जा सकते हैं, अपना भी लगा सकते हैं। नहीं तो वहाँ पर भी अच्छे से अच्छे कीबोर्ड जो हैं वो लगे रहते हैं अच्छी कंपनी के।
लेकिन आपको ये छूट है कि आप अपना कीबोर्ड भी वहाँ पर लगा सकते हैं कंप्यूटर के साथ। अब देखिए, इसके अलावा जो एडमिट कार्ड का परफॉर्मा है जो यहाँ पर दिया गया है, और सैंपल ऑफ कॉल लेटर है किस प्रकार से आता है ये भी दिया गया है। अब इवैल्यूएशन स्कीम टाइपिंग टेस्ट, जो टाइम अलॉट किया जाता है वो 10 मिनट्स रहता है, और क्वालिफाइंग स्पीड होनी चाहिए 30 वर्ड्स पर मिनट क्लैरिकल और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए। और जो कई सारे लोगों के मन में ये डाउट्स थे कि कितने जो एरर हैं वो माफ़ किए जाते हैं, एडमिसिबल हैं, तो ये हैं 5% ऑफ टोटल वर्ड स्पीड। जितनी वर्ड स्पीड आपने जो है टाइप किया है उनका जो है टोटल 5% जो है वो किया जाता है एडमिसिबल है। और एरर ओवर द अबव एडमिसिबल एरर आर पेनलाइज्ड। अगर जो माफ जो 5% है उसके ऊपर अगर एरर आपके आते हैं तो पेनलाइज किए जाते हैं, वो 10 स्ट्रोक्स और 2 वर्ड्स पर एरर, यानी एक एरर पर 10 स्ट्रोक आपके करते हैं। कितने करते हैं? 10 स्ट्रोक, यानी 2 वर्ड्स, क्योंकि 5 स्ट्रोक्स को मिला करके एक वर्ड बनता है और 10 स्ट्रोक्स को मिला करके बनेंगे 2 वर्ड्स। ठीक है, यानी 5 की आप प्रेस करेंगे तो उसका बनेगा एक वर्ड, अगर 10 की आप प्रेस करेंगे तो उसका बनेगा 2 वर्ड। फॉर्मूला दिया गया है यहाँ पर। नेट स्पीड कैसे निकालेंगे? ग्रॉस वर्ड्स माइनस पेनल्टी ऑफ एरर्स ओवर टाइम इज इक्वल टू वर्ड पर मिनट। ठीक है, एग्जाम्पल 1 में आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। मान लो आपने टोटल जो वर्ड्स हैं वो टाइप किए हैं 316। ओके, टोटल मिस्टेक कमिटेड आपकी मिस्टेक्स हैं 23 और मिस्टेक्स एग्जाम्प्ट यानी 5% छूट है। ठीक है, तो वो हो गए 16। ठीक है, 16 एरर आपके माफ हो गई। अब रिमेनिंग मिस्टेक कितनी बची? बाकी वो बची 7। ठीक है, अब पेनल्टी ऑफ एरर 7 गुणा 2 यानी 14। कितना आ गया? 14। ठीक है, अब नेट स्पीड आपकी रहेगी 316 माइनस 14 बटा 10, इसको काट करके ये बनेगा 30.2 यानी 30 वर्ड्स पर मिनट। ये स्पीड आपकी रही। ठीक है, और दूसरा एग्जांपल आप देख सकते हैं, दूसरा भी दिया गया है यहाँ पर कि टोटल आपने वर्ड्स जो टाइप किए हैं वो 316 किए हैं और मिस्टेक्स आपकी 30 हैं। मिस्टेक्स जो माफ हैं आपके लिए वो है 5% यानी उसमें से 16, और रिमेनिंग मिस्टेक रह गई 14, और पेनल्टी ऑफ एरर आ गया 14 गुणा 2 28। ठीक है, तो नेट स्पीड निकालेंगे 316 माइनस 28 बराबर है 316 माइनस 28 बटा 10। ठीक है, इसको काट कर आएगा 28.8 यानी 29 वर्ड्स पर मिनट। तो ये फॉर्मूला है नेट स्पीड निकालने का, आप देख सकते हैं। और जो वैल्यूएशन शेड्यूल ऑफ स्कीम ऑफ स्टेनोग्राफी है, स्टेनोग्राफ शॉर्ट हैंड के लिए, उसके लिए एरर एडमिसिबल 5% जो है वो छूट है। फॉर नेक्स्ट 10 मिस्टेक्स हाफ मार्क फॉर ईच मिस्टेक्स टू बी डिडक्टेड। ठीक है, आपकी कट जाएंगे इस प्रकार से। फॉर रिमेनिंग अदर मिस्टेक्स 1 मार्क फॉर ईच मिस्टेक्स टू बी डिडक्टेड। ठीक है, कट जाएंगे अगर और आपकी मिस्टेक्स होंगी। क्वालिफाइंग मार्क्स 60% ऑफ मैक्सिमम मार्क्स। ठीक है, कम से कम ये चाहिए। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, यानी इफ स्पीड ऑफ डिक्टेशन शॉर्ट हैंड, आप अगर आपकी स्पीड है 80 वर्ड्स पर मिनट। ठीक है, टोटल वर्ड्स टाइप्ड हो गए 420, टोटल मिस्टेक आ गई आपकी 34, और मिस्टेक्स एग्जेम्प्टेड 5% ऑफ टोटल वर्ड्स। कितनी छूट है आपको? 5%, तो ये हो गए 21, और बची जो मिस्टेक्स हैं वो 13, और टोटल मार्क्स जो अलॉटेड हैं वो 50 हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स 60% चाहिए। ठीक है, 30 हो गया। टोटल मिस्टेक्स कमिटेड 34। अब मिस्टेक्स 5% जो है आपको छूट है 21 हो गया। रिमेनिंग मिस्टेक्स आफ्टर एग्जेम्पशन 13। फॉर रिमेनिंग 10 मिस्टेक्स हाफ मार्क फॉर ईच मिस्टेक इज डिडक्टेड। ठीक है, हर एक मिस्टेक पर आपका आधा अंक जो है वो कटेगा। ठीक है, आप देख सकते हैं टोटल मार्क्स डिडक्टेड 5 जमा 3 8 हो गए। टोटल मार्क्स अवॉर्डेड 50 माइनस 8 बराबर है 42। क्वालिफाइंग मार्क्स आ गए 30 और रिजल्ट आ गया आपका क्वालिफाइड। ठीक है, तो
अगला एग्जाम्पल भी यहाँ पर दिया गया है। तो आप इसकी जो PDF फाइल है इसको डाउनलोड करने के लिए इस डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहाँ पर जा सकते हैं और देख सकते हैं, और सारे डाउट जो है अपने आप क्लियर कर सकते हैं। मुझे यकीन है कि आपका जो डाउट है वो इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो गया होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ।